क्या आप जानते हैं, हेलीकॉप्टर्स के ब्लेड कभी कभी ऐसे लगते हैं जैसे वो एक जगह पर रुक गए हों। कुछ लोग कहते हैं कि ये मैट्रिक्स में हुई एक गड़बड़ है या ये कोई फेक वीडियो है, लेकिन इसके पीछे की वजह काफी साधारण है। दरअसल ये वीडियो असल में स्टिल इमेजेस की एक बहुत बड़ी श्रृंखला है जिसे फ्रेम कहा जाता है। जब ये फ्रेम एक के बाद एक तेजी से चलाई जाती है तो ये एक कंटिन्यूअस मोशन का इल्यूजन निर्माण करता है। लेकिन इस वीडियो में कैमरा हर फ्रेम में ब्लेड्स को एक ही जगह पर कैप्चर कर रहा है, क्योंकि ब्लेड्स ठीक उतनी तेजी से घूम रहे हैं जितनी तेजी से कैमरा सारे फ्रेम्स को कैप्चर कर रहा है।